कैसा लगा एनिमल मूवी? फालतू मूवी का बात मत करिए, समझे? वो कोई मूवी है ना, स्टोरी अच्छा है ना कुछ। एक्शन अच्छा था मानते हैं, मगर स्टोरी कुछ खास नहीं है। स्टोरी ठीक नहीं है? नहीं, अरे फैमिली के साथ गए थे, बताइए, वहाँ पे खुल्लम खुल्ला सीन चलने लगा। फैमिली के साथ गए थे? बताइए, वो कोई सीन है? साला एक सीन में बोलता है क्या, जो मैं उसे नहीं छोड़ूंगी, एक सीन में साला दूसरे के साथ सोया हुआ रहता है। अच्छा लगा आपको? अरे अच्छा कैसे लगेगा भाई, फैमिली के साथ गए थे देखने के लिए। प्लस तो मूवी था ही, तो आप पहले से नहीं देखे? चलिए, कैसा लगा जी मूवी? नहीं देखे हम अभी तक। का है? मम्मी पैसा नहीं दी। मम्मी पैसा नहीं दी?